बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ कि अब सब खैर खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद कैसर शाह और आप देख रहे हैं कैसर गोट्स फार्म। तो व्यूवर्स माशाल्लाह आपको पता है कि आज जुमे का दिन है और जुमे वाले दिन लगती है खैरपुर टामे वाला बकरा मंडी। तो उधर तो आज मैं नहीं गया, लेकिन इलाके से एक बकरा ख़रीदा है ब्रीडर टाइप, आपकी आंखों के सामने है माशाल्लाह। मुंह अभी 4 दांत हुआ है, ताज़ा डबल हड्डी में और अच्छे खासे वेट में व्यूवर्स। तो इसमें कौन सी यानी कि ना क्वालिटी है वो भी आपसे मैं ज़रूर शेयर करूंगा। बस छोटी सी पहले मेरी आपके आगे गुजारिश है, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल कैसर गोट्स फार्म को सब्सक्राइब नहीं किया, सबसे पहले तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, साथ में घंटी के बटन को दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंचती रहे। तो जी व्यूवर ये देखें माशाल्लाह, क्वालिटी चेक करें, झालर पट्टी भी चेक करें माशाल्लाह। झालर पट्टी चेक कराएं मेरे व्यूवर्स को, झालर पट्टी चेक करें। ये देखें माशाल्लाह, कंबल चेक करें, ये देखें माशाल्लाह बनने वाली चीज़ है व्यूवर्स। अभी ये 4 दांत हुआ है, ये देखें माशाल्लाह, क्वालिटी चेक करें, अभी ताज़ा 4 दांत हुआ है, ठीक है, डबल हड्डी में है। ये इसकी बैकबोन आपको मैं चेक करा दूं, ये देखें व्यूवर्स, ठीक हो गया। किसी किस्म का कोई नुक्स है ज़ाती तौर पर मेरी गारंटी होगी। और आप माशाल्लाह हाइट का अंदाज़ा लगा सकते हैं, हाइट का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस बकरे की कितनी हाइट है माशाल्लाह। ये देखें माशाल्लाह कितनी हाइट में है, ठीक है व्यूवर्स। आपने मेरी वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक देखनी है। और जिसने अभी तक मेरे चैनल कैसर गोट्स फार्म को सब्सक्राइब नहीं किया, सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, साथ में घंटी के बटन को दबाएं। व्यूवर्स ये देखें माशाल्लाह, बंदे की छाती से इसकी हाइट क्रॉस हो रही है और माशाल्लाह बेहतरीन चिपके सिंग में है और माशाल्लाह खुली खाल में है, बरीकी में पठोर बकरा है, ठीक है। आपको माशाल्लाह मैं इसकी लेग चेक करा दूं, ये देखें माशाल्लाह, बछड़े जितनी इसकी मोटी लेग है और माशाल्लाह खुली खाल में है, ठीक है व्यूवर्स। ये चेक करें, ये देखें माशाल्लाह लेंथ और जो इसकी हाइट है छोड़ के दिखाओ, आप देख सकते हैं। अब मैं आपको इसकी रनिंग भी चेक कराता हूँ, रनिंग इसकी चेक कराएं जी व्यूवर्स। अब मैं आपको इस बकरे की रनिंग चेक कराता हूँ, ये देखें माशाल्लाह, ये देखें, ठीक है माशाल्लाह, ठीक है व्यूवर्स। तो अब मैं इमरान भाई से इसका रेट पूछता हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम इमरान भाई। इमरान भाई ये कितने का है बकरा? मोल तक कराओ तो एक दा है। अच्छा, फाइनल जेड़ा रेट है 85,000। अच्छा, यानी कि 85,000 तो तुसी फाइनल देना। नहीं यार कोई प्यार मुहब्बत करो, नहीं कोई थोड़ी घनी प्यार मुहब्बत कर दो। मोटी लैंग्वेज बकरा यार इमरान भाई आपने 85,000 डिमांड की है, कोई प्यार मोहब्बत हो सकता है तो बताओ भाई। कोई रात तक कर सी इंशाल्लाह प्यार मोहब्बत हो जाए, ठीक है व्यूअर्स। इमरान भाई 85,000 इसकी फ़ाइनल डिमांड कर रहा है। वो ये भी कह रहा है कि जब कोई भाई दोस्त मुझसे रब्ता करेगा इंशाल्लाह मैं प्यार मोहब्बत और भी कर दूंगा। तो इंशाल्लाह भाई इमरान से अभी उसका मोबाइल नंबर भी पूछते हैं, अपना मोबाइल नंबर बताएं। 0315 1058 329, ये व्हाट्सएप नंबर, ठीक है। ये मोबाइल नंबर भी इस वक्त स्क्रीन पर चल रहा होगा, वो आप डायल करें और उनसे डायरेक्ट रब्ता करें। और माशाल्लाह किसी किस्म का कोई नुक्स ऐब नहीं है, ज़ाती तौर पर मेरी अपनी गारंटी होगी। तो 85,000 उसने फ़ाइनल डिमांड की है, जब कोई भाई दोस्त इससे रब्ता करेगा तो प्यार मोहब्बत कर देगा और भी। तो आप मुझे आप इजाज़त दें, इंशाल्लाह मुलाकात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। उस वक्त तक अल्लाह हाफिज़।